हे व्हाट्सअप ब्रदर, मैं हूं राजवीर और आप देख रहे हो ये सामने बाइक रॉयल एनफील्ड 350 सीसी की। तो इस गाड़ी में क्या हुआ है, इसमें आवाज़ आ रही है, इंजन में बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ आ रही है। अगर आप कोई नॉर्मल बंदे को सुनाओगे आवाज़ तो उसको ऐसा लगेगा जैसे इंजन बोल गया, इसका कुछ आवाज़ गाड़ी में दिक्कत आ गई है। पहले मैं उस आवाज़ को आपको सुनाता हूँ, फिर आप खुद डिसाइड करना किस चीज़ की आवाज़ है, फिर मैं आपको बताऊँगा ये किस चीज़ की आवाज़ है और उसको कैसे ठीक करते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बाइक जल्दी फटाफट से। दोबारा करो। तो दोस्तों, जैसे कि आपने सुना इसकी आवाज़ को, मुझे जहाँ तक आइडिया है आप यही सोच रहे होगे कि यार इसका पिस्टन आवाज़ कर रहा है या इसकी क्रैंक आवाज़ कर रही है या इसकी टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है। तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, ना इसकी पिस्टन आवाज़ कर रहा है, ना ही टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है, ना ही क्रैंक आवाज़ कर रही है। इसमें जो आवाज़ आ रही है वो आ रही है हाइड्रोलिक की। देखो, आप ये सोच रहे होगे यार इसके अंदर जो पिस्टन की आवाज़ आ रही है, या फिर आप सोच रहे हो टैपेट की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों बता देता हूँ, इसमें टैपेट का कोई सीन नहीं होता। इसमें हाइड्रोलिक होते हैं, उन हाइड्रोलिक को टाइट करना पड़ता है। सबसे पहले अभी इसको फटाफट दिखाते हैं, मैं आपको पूरी वीडियो में समझाऊंगा हर एक चीज़। ये बोल्ट आप देख रहे हो 17 नंबर का, ये खुलेगा। ये 12 नंबर का बोल्ट खुलेगा और वो पीछे जो बोल्ट है वो खुलेगा और इसका ऊपर का पोजीशन निकलेगा टंकी का। और इसको खोलने से पहले सबसे पहले हम इसका मैग्नेट वाला हिस्सा जो है खोल देंगे, जो हमारा मैग्नेट साइड का हिस्सा होता है, यानी कि हमारी जो ब्रेक पेडल का राइट साइड का चैम्बर होता है उसको बाहर निकाल देंगे। और फिर आपको बताता हूँ उसको सेट करने के लिए टाइमिंग कैसे मिलाते हैं, क्योंकि बिना टाइमिंग के गाड़ी की हाइड्रोलिक कभी सेट नहीं हो सकते, आप सेट कर ही नहीं सकते उसको। ठीक है, तो सबसे पहले हम टाइमिंग मिलाना सीखते हैं और इसका जो कवर है सामने जो देख रहे हो इसको खोल लेते हैं। हम उनको सैलेंसर, हम दोस्तों हमें सैलेंसर भी खोलना पड़ सकता है। ये सैलेंसर आप देख रहे हो, ये लूज़ करना पड़ेगा हमें। तो हम फटाफट से सैलेंसर खोलते हैं इसका और दिखाते हैं आपको। हमने इसका कवर खोल लिया है। अब हम गन से, जो हमारे पास न्यूमेटिक गन होती है जिससे हम नट बोल्ट खोलते हैं, वो हम इसमें लगाएंगे और इसकी गोटी लगाएंगे। ठीक है, और फटाफट से इसका मैग्नेट बाहर निकालेंगे और उसके बाद इसके पुलर से मैग्नेट को बाहर निकालेंगे। ठीक है, फटाफट से इसको गन से खोलते हैं। ये हमारी गन है, न्यूमेटिक गन, जैसे कि आप देख रहे हो। ये हमारा पुलर है मैग्नेट का, जैसे कि आप देख रहे हो। हम इसको बाहर निकालेंगे, ये हमारा मैग्नेट जो है हमारा ये बाहर आ जाएगा। ओ, ये तो ऐसे ही निकल गया। तो ये जो है मैग्नेट हमारा निकल गया है बाहर। अब इसकी काटर निकाल लेंगे। ये काटर ध्यान रखना है इसका, ये काटर खोनी नहीं चाहिए, नहीं तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होगी। अभी 5 नंबर के एलेंकी के जो 3 बोल्ट आप देख रहे हो, एक ये और एक इसके नीचे, ठीक। तो ये तीनों बोल्ट हम निकाल लेंगे बाहर एलेंकी से। 5 नंबर एलेंकी बोल्ट लगेंगे इसके अंदर एलेंकी, तो हम इसको निकाल लेंगे बाहर। फटाफट से निकालते हैं इसको हम। ये प्लेट हमें खोलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर हम किसी का हाइड्रोलिक सेट कर रहे हैं। प्लेट जो है बाहर आ चुकी है। इसके ऊपर आप जो सिम देख रहे हो, ये सिम है हमारी, यहाँ लगती है जिस साइड आप देख रहे हो। 2 सिम होती हैं, दोनों लेफ्ट में और राइट में दोनों लगती हैं। एक लेफ्ट में लगेगी और एक राइट में लगेगी। इन दोनों में कोई अंतर नहीं होता। कोई सी भी सिम कहीं भी किसी भी जगह लगा सकते हो, कैसे भी लगा सकते हो, पलट के भी लगा सकते हो, कोई भी परेशानी आपको नहीं आएगी। ठीक है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है हमारी टाइमिंग। हम सबसे पहले टाइमिंग मिलाएंगे, उसके बाद हम हाइड्रोलिक को सेट करेंगे, दिखाएंगे, मतलब करना आपको समझाएंगे कैसे करते हैं। ठीक है, और ये भी बताऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर कि इस हाइड्रोलिक को आप कैसे, किस तरीके की चीज़ों को आपको प्लेट को ख़त्म करना पड़ता है। ठीक है, ये हमारा इसका डीकम्प्रेसर है, जैसे कि हर बाइक में होता है नॉर्मल में, इसमें डीकम्प्रेसर यहाँ होता है। ठीक है, ये हम बोल्ट को लगा लेंगे ताकि हम क्रैंक को घुमा सकें इसकी। ठीक है, अब हमारी जो है टाइमिंग मिलेगी, इसको मैं घुमाना है, रोटेशन में देना है इसको, लेफ्ट या राइट कहीं भी दे सकते हो आप, जहाँ भी आपको लगता है कि हाँ सूटेबल है। इस तरीके से हम लगाना है। देखो, अगर कोई भी चीज़ आप किस में सेट करो बुलेट में, तो टाइमिंग का खासकर ध्यान रखना है। ठीक है, ये जो हमारी टाइमिंग आप देख रहे हो, ये जो 2 पॉइंट होते हैं इसके ब्लैक कलर के डॉट, उन दोनों डॉट को हमें सामने लाना पड़ता है। मैं दिखाता हूँ कौन सा डॉट है आपको, आप थोड़ा सा बारीकी से देखो इसको, आप समझ जाओगे। और मैं इसको और बारीकी से जूम करके दिखाता हूँ।
देखो जैसे कि आप देख रहे हो सामने ये हमारे 2 डॉटें आ गए हैं, आपको शायद दिख रहे होंगे। मैं इसको थोड़ा सा बारीकी से दिखाता हूँ, मार्क करता हूँ इसको। और इन डॉट को मिलाने के बाद हमें ऊपर का कवर जो है खोलना पड़ता है चेक करने के लिए। तो ये है हमारा, देखो सामने को और से देखो, आपको दिखाई दे रहे होंगे दोनों डॉट। ये दोनों डॉट आमने सामने होने चाहिए, ठीक है। अगर ये आमने सामने नहीं होंगे और आपने इसके हाइड्रोलिक सेट कर दिए तो आपको दिक्कत हो सकती है। और आप दिखाता हूँ आपको मैं इसमें क्या एक्चुअल में सेट करना होता है। दोस्तों जैसे कि आप देखते हो कनेक्टिंग रॉड की साइड प्ले आप चेक करते होगे, जो क्रैंक होती है हमारी उसकी साइड प्ले चेक करते हो। जो साइड प्ले आप चेक करते हो वो साइड प्ले इन गरारियों में नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर इसकी साइड प्ले होगी गरारियों में तो आवाज़ करेगी, जो आवाज़ आ रही है वो इसी की आ रही है, ठीक है। और आपको करना क्या है, इन साइड प्ले को, इस साइड प्ले को ख़त्म करने के लिए आपको ये जो 2 बोल्ट आप सामने देख रहे हो, मैं आपको दिखाता हूँ अभी थोड़ी देर पहले, आपको इसको बराबर दिखा देता हूँ। और इसमें जो है प्ले होनी चाहिए, साइड प्ले नहीं होनी चाहिए और ऊपर नीचे की प्ले नहीं होनी चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हो, मतलब हिला के किसी भी गरारी को आप हिलाओगे ऊपर नीचे से, हम किसी क्लच होजिंग को हिलाते हैं ना तो उसका क्लच होजिंग ऊपर नीचे होता है, तो वो नहीं होना चाहिए। दोनों गरारियों में प्ले नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एक साइड प्ले, ठीक है, उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है आपको। और दूसरा है हमारी ऊपर नीचे की प्ले, ठीक है। ये जो देख रहे हो मेरे हाथ से साइड प्ले नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। अगर साइड प्ले होगी तो आपकी गाड़ी में आवाज़ आएगी, और आवाज़ आएगी तो यही जो आवाज़ आप सुन रहे थे यही आवाज़ जो है इसमें आएगी, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज़ मैं आपको बता दी है। अब हम ऊपर का ढक्कन खोलेंगे, ऊपर का जो हमारा हेड कवर है वो खोलेंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ सेट कैसे करते हैं टैपेट, ठीक है। टैपेट सेट करने का तरीका बताता हूँ आपको। तो हमारे अगर हाइड्रोलिक ख़राब हो जाते हैं तो भी हमें ऊपर का हेड खोलना पड़ता है, बट वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, जब भी इसकी वीडियो बताऊंगा मैं, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं आपको ऊपर का फटाफट से कवर खोल के दिखाता हूँ इसमें होता क्या और इसको किस तरीके से सेट करते हैं। मैं आपको ऐसे ही बता दूंगा, ठीक है, आप समझ लेना। अगर और हाँ बारीकी से जो आपको समझना है तो उसके लिए मैं पार्ट 2 बनाऊँगा। अभी सिर्फ आपकी राय ले रहा हूँ मैं, ये वीडियो आपके लिए कैसी है मुझे बताना, ये जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ इस वीडियो में वो कैसी है ये बताना, ठीक है। तो ये जो देख रहे हो ये हमारे हाइड्रोलिक हैं, जैसे कि आप देख रहे हो ये हमारी पिंडाउल की जो एक ठेसी टाइप की होती है वो है, और ये हमारे वाल हैं नीचे आप देख रहे हो, और ये हमारे रॉकर ऊपर की तरफ लगे हुए हैं इसके, ठीक है। तो ये जो अब इस तरह का हिस्सा देख रहे हो ये हमारा इधर की तरफ हम आते हैं, ठीक है। अब इधर दिखाता हूँ मैं आपको ये प्ले को, ये जो प्ले आप देख रहे हो ये वाली प्ले, ये प्ले होनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है। ये प्ले होनी चाहिए, दोनों गरारियों में होनी चाहिए, ठीक है। और जो इसकी प्ले को, साइड प्ले को ख़त्म करना है, तो इसकी साइड प्ले को ख़त्म करने के लिए आपको जो इसमें नट देख रहे हो आप, 2 नट लगे हुए हैं इसके अंदर, इन 2 नट को आपको लूज़ करना है। और इन 2 नट को लूज़ करने के बाद आपको जो इसके आगे वाला नट है उसे टाइट करना है। जब तक टाइट करना है जब तक बैरिंग, आप देख रहे हो बैरिंग को होते हैं पहिए के बैरिंग, जब वो ख़राब हो जाते हैं प्ले आ जाती है, वो प्ले इन गरारियों की ख़त्म हो जाए जब तक इसको टाइट करना है। और जब वो टाइट कर दो आप तो उसको टाइट करने के बाद ऊपर से बोल्ट जो दे रखा है, नट जो दे रखा है, इस नट को टाइट करना है ताकि वो नट आगे वाला लूज ना हो जाए, ठीक है। चेक नट आपको जैसे कहते हैं चेक नट, वो चेक नट इसको करना है आपको, ठीक है। ये साइड प्ले इसकी ख़त्म करनी है, ठीक है ना दोस्तों। और इन दोनों गरारियों के अंदर 2 नट दे रखे हैं, दोनों नटों को लूज़ करोगे, टाइट करोगे हल्का हल्का, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। बट एक चीज़ का खासकर ध्यान रखें, अगर आपने इस नट को, ऊपर वाले नट को ज़्यादा टाइट कर दिया, मतलब वो नीचे वाले नट को ज़्यादा टाइट कर दिया, तो इसके जो टैपेट आप देख रहे हो ये वाले, ये ज़्यादा टाइट हो जाएंगे, फिर आपकी गाड़ी में स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी, और कंप्रेशन आपकी गाड़ी का डाउन हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको गाड़ी में दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो ये बहुत ही बारीकी से मैं आपको समझा रहा हूँ। अगर इसमें कोई लगता है कि छोटी मोटी कमी या छोटी मोटी कुछ रह गई हो बातें तो मुझे बताना कमेंट करके। और एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर नेक्स्ट वीडियो में जो भी मैं इसकी रॉयल एनफील्ड की वीडियो बनाऊँ और उस रॉयल एनफील्ड की वीडियो में किस चीज़ को लेके वीडियो हूँ, इस पर मुझे कमेंट करके बताना। और एक एक्टिवा, ये एक्टिवा की स्कूटी है वो आई है BS6 मॉडल में, उसमें सेल्फ का बटन नहीं दे रखा है, उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ नहीं बनाऊँ बताना मुझे। अगर बनानी है तो मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। और ये जो वीडियो मैंने बनाई है आपके लिए, जैसे कि आप देख रहे हो, ये वीडियो आपको कैसी लगी ये बताना मुझे। और स्पेशली इसके हाइड्रोलिक के ऊपर बता रहा हूँ मैं, 30 से 40 हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है तो उसके हाइड्रोलिक ख़राब हो जाते हैं। तो ये जो नट देख रहे हो अब ये लूज़ करना पड़ता है, जैसे कि आप देख रहे हो, ठीक है। ये नट देख रहे हो ये लूज़ करना पड़ता है, और इस नट को लूज़ करके आगे वाला नट को टाइट करना पड़ता है। आगे वाला नट जब टाइट करोगे तो गरारी का जो प्ले है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको लगता है इसकी प्ले ख़त्म नहीं हो रही है और मैंने सब कुछ करके देख लिया, तो आपके इसके हाइड्रोलिक जो होते हैं, इसकी लंबी रॉड होती है वो ख़राब हो जाती है, उसकी वजह से दिक्कत आने लग जाती है गाड़ी के अंदर, ठीक है। टाइट करने के बाद भी आवाज़ आती है, ठीक है। और वो जब पता लगता है जब गाड़ी 30 से 40 हज़ार किलोमीटर चल जाती है और आपकी ये जो गाड़ी है ये दिक्कत करती है। वैसे 40 हज़ार किलोमीटर भी देखा जाए तो अगर रफली चलाओगे आप, बहुत ही गंदी तरीके चलाओगे तो ही ख़राब होंगे, वरना ये गाड़ी के जो हाइड्रोलिक होते हैं इतने ख़राब नहीं होते हैं, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखें, दोनों के नटों के अंदर खोल के दोनों की प्ले को ख़त्म करना है।
उसके बाद ही आपकी गाड़ी की जो है प्ले है खत्म हो जाएगी। और मान के चलो आपने इस गाड़ी के अंदर दोनों प्ले खत्म कर दी, उसके बाद भी आवाज़ आ रही है तो हाइड्रोलिक चेंज करने होंगे आपको। ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखनी है। पहला साइड प्ले और दूसरा ऊपर नीचे की प्ले नहीं होनी चाहिए, और जो प्ले होनी चाहिए वो ये वाली प्ले होनी चाहिए जो मैंने थोड़ी देर पहले बताई थी। गरारी को अंदर बाहर करना है, अगर गरारी अंदर बाहर हो रही है तो इसका मतलब आपकी जो गाड़ी है वो बिल्कुल ठीक तरीके से ओके हो चुकी है। ठीक है, और रही बात आप ऊपर की, तो ऊपर के अंदर आपको कोई सेटिंग वेटिंग नहीं करनी है। अगर आपके हाइड्रोलिक ख़राब हो गए तो ही आपको उसको सेट करना है।